सोने की चिड़िया परी की कहानी बहुत पुराने जमाने की बात है। एक राजा था। उसके महल में एक बहुत सुंदर बाग था। बाग में तरह तरह के फूल के पौधे और अनेक प्रकार के मीठे फलों के पेड़ थे। लेकिन इस बाग में सबसे आश्चर्यजनक चीज थी कि एक सेब का पेड़ था इसमें, जिसमें सोने के सेब लगते थे। राजा ने इस पेड़ को देखभाल का खास इंतजाम कर रखा था। जब इसके फल पकते थे तो चौकीदार रात दिन पेड़ का पहरा दिया करते थे, ताकि कोई सोने का सेब चुरा ना ले जाए। लेकिन एक दिन की बात है, बाग के माली ने जब सोने के सेब को गिना तो उसमें से एक सेब गायब था। उसने दौड़कर राजा को खबर दी। राजा फौरन बाग में पहुंचा। उसे यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने देखभाल का पक्का इंतजाम होने पर भी सेब चुरा ले गया। उसने ऐलान किया कि कोई सोने के सेब को चुरा ले गया, चोर का पता लगाने वाले को इनाम दिया जाएगा। सबसे बड़े राजकुमार ने राजा से कहा कि रात में वह पहरा देगा और चोर को पकड़ने की कोशिश करेगा। राजा ने इसकी इजाज़त दे दी। बड़ा राजकुमार रात में पहरा देने लगा, लेकिन 2 घंटे बाद ही उसे नींद आ गई। सुबह उठकर जब उसने सेब को गिना तो वह देखकर चकित रह गया कि रात भर में एक और सेब गायब हो गया था। इसके बाद दूसरी रात को मंझले राजकुमार ने पहरे देने का काम संभाला। उसे भी नींद आ गई और तीसरा सेब चोरी हो गया। राजा बहुत चिंतित था। दरबारियों की भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। सब लोग उदास बैठे थे कि इतने में सबसे छोटा राजकुमार आया। उसने कहा कि आज की रात में पहरा दूंगा और चोर को पकड़ूंगा। राजा इस राजकुमार से खुश नहीं रहता था। वह उसे मूर्ख भी मानता था। उसने उसे डांटते हुए कहा कि तुम क्या समझते हो, क्या तुम्हें इसमें सफलता मिलेगी? तुमसे बड़े और तुमसे ज़्यादा समझदार दोनों राजकुमार इस काम में असफल हो गए। तुम जाओ अपना काम करो। लेकिन छोटा राजकुमार नहीं माना। उसने राजा से प्रार्थना की कि उसे एक मौका जरूर दिया जाए। अंत में राजा राजी हो गया। राजकुमार रात में पहरा देने लगा। उसने तय किया कि वह किसी भी हालत में नहीं सोएगा और चोर को जरूर पकड़ेगा। जब आधी रात हुई और 12 बजे का आखिरी घंटा बजा तो राजकुमार ने देखा कि एक सुंदर चिड़िया, जो कि सोने की चिड़िया, कहीं से उड़कर आई और सेब के पेड़ पर बैठ गई। उसने देखते देखते सोने का एक सेब तोड़ा। उसने चोंच में पकड़ लिया। राजकुमार ने फौरन निशाना साधकर तीर चला दी, लेकिन तीर चिड़िया को नहीं लगा और वह पंख फड़फड़ाते हुए उड़ गई। हाँ, इतना अवश्य हुआ कि उसका एक सुनहरा पंख टूटकर जमीन पर गिर गया। दूसरे दिन सुबह राजकुमार ने राजा की सारी बात बताई और वह सोने का पंख उसके सामने रख दिया। पंख इतना सुंदर और इतना कीमती था कि राजा उसे देखते ही रह गए। उसने कहा कि अगर उस चिड़िया का पंख इतना सुंदर है तो वह चिड़िया कितनी सुंदर होगी। मैं चाहता हूँ कि उस चिड़िया को कोई पकड़ लाए। दोस्तों, अभी यह कहानी पूरी नहीं हुई है। अगली कहानी देखने के लिए, पार्ट 2 को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यह वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। इसलिए हम इसका पार्ट 2 बहुत जल्द लेकर आ रहे हैं।